काहे फांदते हैं दीवार पंडित जी, फूट जाएगा आपका कपार पंडित जी। काहे फांदते हैं दीवार पंडित जी, फूट जाएगा आपका कपार पंडित जी। आप जो झांक रहे हैं पंडिताइन के घर में, आप जो झांक रहे हैं पंडिताइन के घर में, देख लेगा उसका बाप पंडित जी। और उसका बाप तो बुजुर्ग है छोड़ भी दे, उसका बाप तो बुजुर्ग है छोड़ भी दे। गांव वालों से खाइएगा लात पंडित जी, और इससे पहले कि कोई धर ले आपको,